नमस्कार दर्शकों, आप सभी का हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको एक बहुत ही घरेलू उपाय बताने वाले हैं। इस घोंसले को तो आपने कई बार देखा ही होगा। यह एक खास पक्षी का घोंसला होता है और यह बहुत ही आसानी से आपको जंगलों में या फिर किसी भी नदी तालाब के किनारे मिल जाएगा। यह है बया का घोंसला। बया चिड़िया बहुत ही खास चिड़िया होती है और यह अपना घोंसला एक बार बनाती है और इसमें एक ही बार रहती है। अगर इसे घोंसला पसंद नहीं आता है तो वो अगले घोंसले में चली जाती है। यह घोंसला बहुत ही खास होता है। इसके कई तांत्रिक प्रयोग भी किए जाते हैं, कई ऐसे उपाय भी किए जाते हैं जिनसे आप अपनी गरीबी मिटा सकते हैं, बीमारियों से मुक्ति पा सकते हैं। तो आइए जान लेते हैं इसकी संपूर्ण जानकारी। बया पक्षी एक बहुत ही साधारण सी चिड़िया होती है। गौरैया की तरह दिखने वाली यह चिड़िया होती है और छोटी चिड़िया होती है। इस चिड़िया को आप नर या मादा के रूप में अलग अलग देख सकते हैं। नर चिड़िया घोंसला बनाती है और मादा चिड़िया इसे पसंद करती है, उसी घोंसले में रहती है और अंडे भी देती है। यह घोंसला लंबे आकार में होता है और यह घोंसला बनाने के लिए मादा चिड़िया को पूरे 28 दिन का समय लगता है। नर बया करीब 1 मीटर की घास की कई टुकड़े करती है और इसे अपनी चोंच में दबाकर खास तौर पर इंजीनियर की तरह यह घोंसला बनाती है। बहुत ही बारीकी से यह घोंसला बनाया जाता है और मजबूती से बनाया जाता है। यह घोंसला कभी भी टूटता नहीं है। अगर कोई अपने हाथों से इंसान तोड़ सकता है तो ही तोड़े, नहीं तो वह घोंसला आसानी से पेड़ से नहीं गिरता और इसमें बारिश के छींटे भी नहीं जाते। और यह चिड़िया एक संकेत देती है कि बारिश आने वाली है। उसका घोंसला पूरी तरह तैयार हो जाता है, तभी बारिश के आने के संकेत की घोषणा मिल जाती है। घोंसला पेड़ के पूर्व की ओर बनाए जाते हैं और बहुत ही ज्यादा वास्तुशास्त्र के हिसाब से ध्यान में रखकर गौरैया यह बया घोंसला बनाती है। इस घोंसले को आप कहीं भी देखें तो तुरंत ले आए। यह घोंसला बहुत ही आसानी से आपको मिल जाएगा। इस घोंसले के कई तांत्रिक प्रयोग भी किए जाते हैं। यदि आपके घर में आप इस घोंसले को अपने घर के अंदर पूर्व दिशा की ओर लटका देते, दीवार पर या फिर कहीं ऐसी जगह पर रख दें जो कि लोगों की नजर से छुपा रहे, तो आपके घर में तांत्रिक बाधाएं दूर हो जाती हैं। आपके घर में नेगेटिविटी दूर हो जाती है, पॉजिटिविटी आने लगती है। आपके घर में लड़ाई झगड़े भी खत्म हो जाते हैं, घर में शांति बनती है और साथ ही माता लक्ष्मी, भगवान कुबेर का आगमन होता है। अगर आप कई बीमारियों से ग्रसित हैं तो बया के घोंसले को ले आए। बया का घोंसला ध्यान पूर्वक लेकर आए। जब भी आप बया का घोंसला तोड़ें तो उसमें ध्यान रखें कि उसमें अंडे तो ना है और वह घोंसला थोड़ा पुराना हो जाए तभी उसे लेकर के आए और इसे बुधवार इतवार के दिन लेकर के आए और पूरी पूजा पाठ करके लेकर के आए, जिससे कि आपके घर में यह घोंसला जाए तो आपको शुभ संकेत और तरक्की उन्नति तक पहुंचाए। आप इसे लेकर के आए। जो भी व्यक्ति आपके घर में बीमार है, गंभीर रोगों से मुक्ति पाने चाहता है और अगर उसके जोड़ों में दर्द है या कोई गंभीर बीमारी हो चुकी है जैसे कि साइटिका और लकवे का रोग या फिर नसों का कोई रोग जो कि काफी दिनों से ग्रसित है और ठीक नहीं हो पा रहा है, तो उस व्यक्ति को इस जो घोंसला है उसके कुछ कण निकाल करके यानी कुछ रेशे निकाल करके एक पात्र में तिल्ली के तेल में उबाल लेना है और उसे आपको उस व्यक्ति के उस स्थान पर लगाते रहना है, मालिश करते रहना है जहां पर उसे रोग है। देखते ही देखते 10 से 12 दिन में उसका रोग समाप्त हो जाएगा, जोड़ों का दर्द भी समाप्त हो जाएगा, गंभीर रोग भी समाप्त हो जाएगा। यदि कोई व्यक्ति को बीमारी है अंदरूनी मतलब कि कोई कैंसर से पीड़ित है या फिर अन्य कोई बीमारियां हैं, बवासीर है या उससे भी ज्यादा कोई बीमारी है, तो उस व्यक्ति के लिए इस घोंसले को आप ले आए और उस घोंसले के छोटे छोटे टुकड़े कर लें, उसे मिक्सर ग्राइंड में पीस लें। मिक्सर ग्राइंडर में पीसने के बाद में आप उसे उस व्यक्ति को एक एक चुटकी सुबह शाम खाली पेट खिला दिया करें। यह एक खास तरीके के वृक्ष की जड़ी बूटी से बनाया जाता है यह घोंसला, जिससे बया उसमें सुरक्षित रहती है और यह घोंसला काफी जड़ी बूटी की पत्तियों से, डंडियों से, टहनियों से बनाया जाता है जो कि काफी रोगों को मिटाने में सहायता करता है। आप इस उपाय को अवश्य कीजिएगा। और भी कई उपाय हैं जो हमने अपने चैनल पर डाल रखे हैं, उन उपायों को अवश्य देखिएगा।
यह घोंसला कहीं भी मिल जाए आप अपने घर में लाकर जरूर रखिएगा। किसी न किसी काम जरूर आएगा, घर में सुख शांति बनी रहेगी और आपके घर में तरक्की होती रहेगी, लक्ष्मी आती रहेगी। दर्शकों, मिलते हैं अगले वीडियो में। हमारे और भी उपाय जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अधिक से अधिक दोस्तों तक, ताकि वो भी इस उपाय को कर पाए। मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं। जय माता दी।